हेलो फ्रेंड्स, तो देख सकते हैं मेरा आज बहुत दिन के बाद वीडियो आ रहा है। तो ये देखो, मैं तो ऐसे लोकल में चल रहा था, तो अभी सीज़न चालू हो गया है। दुर्गा पूजा के बाद सीज़न चालू हो जाता है कच्चा माल का, तो इसीलिए अभी शुरुआत हुआ है। तो देखो, मैं आया हूँ तरबूज भरने के लिए बलांगीर तरफ में। ये जाएगा कलकत्ता, कटुआ जाएगा ये माल। तो हम सोच रहे हैं कि उधर उधर से कच्चा माल का क्रेट लेके आएंगे, संतरा वाला, और संतरा में चले जाएंगे, इसीलिए मैं भर रहा हूँ। तो एक मेरे को सेकंड ड्राइवर चाहिए भाई। कोई है तो इंटरेस्ट मैसेज करना, कॉल करना, और मैसेज करना ज़रूर, नंबर देना, उसको मैं ज़रूर कॉल करूँगा। तो देख सकते हैं भाई लोग, मेरे को सेकंड ड्राइवर चाहिए। अभी गाड़ी कच्चा माल में चलेगा कंटिन्यू।